नहीं, मैं बस मजाक कर रहा था। तुम्हारा दिन कैसा रहा? सर, मैं जानता हूँ कि आपको लगता है मेरे अंदर वो बात नहीं है, मेरे अंदर वो काबिलियत नहीं है। नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं सोचना है कि वो मुझे कुछ कम समझता है। डैनियल ओनील, सही वक्त पर आए हो। सर, अंदर आ जाओ, बैठ जाओ। सर मैं जानता हूँ आपको लगता है मुझ में काबिलियत नहीं है, मैं जल्दी भटक जाता हूँ, मैं ज़्यादा पढ़ाई नहीं करता, पर इस जॉब के लिए शायद अपने दिमाग के मानना और लोगों से बातचीत करना ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि पेपर वर्क में अच्छा होना। प्लस मुझे डॉग्स पसंद है और मैं बिल्कुल तैयार भी हूँ। मैं पूरी कोशिश करूँगा सर। तुम्हारे पास बहुत सी और ट्रूपर स्पेशलिस्ट की क्वालिफिकेशंस भी है ना? हाँ सर, बिल्कुल है। हॉस्टेज नेगोशिएशन, ईवॉक ट्रेनिंग, पीयर टू पीयर काउंसलिंग, ऑनर गार्ड, बोट टीम, डाइव टीम में। पर K9 मेरा सपना है। आप जानते हैं सर, मेरा मतलब आप जानते होंगे सर।